क्यों आता है भूकंप? दरअसल पृथ्वी की 4 प्रमुख परतें हैं जिसे इनर कोर, आउटर कोर, मेटल कोर और क्रस्ट कहते हैं। जानकारी के अनुसार पृथ्वी के नीचे मौजूद प्लेट्स घूमती रहती हैं, जिसके आपस में टकराने से पृथ्वी की सतह के नीचे कंपन शुरू हो जाता है। जब ये प्लेट्स अपनी जगह से खिसकती हैं तो भूकंप के झटके महसूस किए जाते हैं। भूकंप की तीव्रता और अवधि का पता लगाने के लिए सिस्मोग्राफ का इस्तेमाल किया जाता है। इसके आधार पर गणितीय पैमाना, जिसको रिएक्टर पैमाना कहते हैं, के जरिए भूकंप की तरंगों की तीव्रता, भूकंप का केंद्र और इससे निकलने वाली ऊर्जा का पता लगाया जाता है। दुनिया में सबसे ज्यादा भूकंप जापान में आता है दोस्तों।